मैं एडजस्टमेंट करके दिखा दूँगा। मेरी लोअर बैक में झटका आ गया था वेट लिफ्टिंग, तो मेरी थोड़ा लोअर बैक में पेन है एंड आई कैन बेंड एंड काफ़ी मतलब एडजस्टमेंट में इशू हो रहा है, मैं लेफ्ट राइट पढ़ नहीं पा रहा। ठीक है, कुछ फ़ायदा हुआ है? अभी तक दिस इज़ माई थर्ड थेरेपी सेशन, तो काफ़ी फ़ायदा हुआ है कि बेंडनेस थोड़ी आ गई है, थोड़ा मतलब बैक में भी काफ़ी मोटी स्टिफनेस थी वो भी लूज़ हो गई है, बैक काफ़ी फ्री हो गई है, पहले काफ़ी स्टिफनेस थी। और ये कैसे पता चला यहाँ के बारे में? I googled it and I got the information about this place. ओके, ठीक है, थोड़ा सा शर्मा रहा है और ठीक है। आज इसका सेकंड एडजस्टमेंट है। फर्स्ट डे किया था तो उसकी सारी जो टाइटनेस यहाँ पे भी उतनी है जितनी की नीचे थी। रिलैक्स छोड़िए, ब्रीथ आउट करके, नाइस, छोड़ो, इजी, नाइस, एक नाइस, चल करेंगे मेरी तरफ। नाम तो बताइए आपने? सुयश। इजी, टाइटनेस बहुत ज़्यादा है इसकी, इजी, रिलैक्स। उस तरह नीचे बढ़ा सीधा, इजी, स्ट्रेट, easy, easy, relax, easy, ऊपर जाएंगे, थोड़ा सा ऊपर जाएंगे, अब बताओ, उधर बैठो, अब कैसा फील हो रहा है? काफ़ी हल्का फील हो रहा है, काफ़ी आई एम फीलिंग वेरी लाइट। पक्का? हाँ। चलो, थैंक यू।